किया था, तो वहाँ पे ना बंदे ने मेरे को बैठा के ऐसे कोनी से कुछ तो किया था यहाँ पे। उसके बाद भी मुझे ऐसा लगा था कि आई थिंक पेन थोड़ा ज़्यादा हो गया है, मतलब क्या पहला विचार आता है सर सेशन? बहुत रिलैक्स लग रहा है। जो फिजियो ने पहलवानी की थी पहले वाले ने, वो कम हो गई? हाँ, मैं कंफर्टेबल था और काफ़ी रिलैक्सिंग लग रहा है। काफ़ी ठीक है। हाँ, थैंक यू। थैंक यू।